हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अल्फ़ाबेट एक्स से जिन लोगों का नाम शुरू होता है उनके स्वभाव के बारे में जानते हैं आज। जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर एक्स होता है वो लोग काफ़ी ज़्यादा शांति प्रिय होते हैं। एक्स अक्षर वाले लोग संगीत प्रिय भी होते हैं और कला संबंधी कार्यों में इनकी विशेष रुचि होती है। अपने कार्यों में पूरी मेहनत के साथ लगे रहते हैं, इसी कारण इन्हें जीवन में सफलता भी प्राप्त होती है। कभी कभी इनके जीवन में परेशानियां भी आती हैं, लेकिन धीरे धीरे ये उन परेशानियों को पीछे छोड़कर आगे बढ़ जाते हैं। ये हर मामले में परफेक्ट होते हैं। इन्हें गुस्सा ज़्यादा आता है। ये गुस्सा करना नहीं चाहते, लेकिन फिर भी गुस्सा इन्हें आ ही जाता है। ये किसी भी काम को धीरे धीरे करना पसंद नहीं करते। इन्हें जो काम दिया जाए उसे फटाफट करने में विश्वास रखते हैं। बहुत जल्दी चीज़ों से बोर हो जाते हैं। ये अपने जीवन में क्या करने वाले हैं, इन्हें क्या चाहिए अपने जीवन से, इस चीज़ की जानकारी इन्हें खुद भी नहीं होती। प्यार के मामले में फ्लर्ट करना इन्हें ज़्यादा पसंद होता है। ये एक साथ कई रिश्तों को साथ चलने की हिम्मत रखते हैं। इनके जल्दी जल्दी बोर हो जाने वाले नेचर की वजह से इनका जीवन साथी और इनके चाहने वाले लोग हमेशा चिंता में रहते हैं। उन्हें एक असुरक्षा की भावना हमेशा ही घेरे रहती है। ना जाने किस पल ये लोग उनसे बोर हो जाएं और उन्हें छोड़ दें। ये लोग अपनी ज़िंदगी में हर खुशी पाना चाहते हैं, मेहनत भी करते हैं और उन्नति के शिखर पर भी पहुंच जाते हैं। ये आकर्षक छवि के मालिक होते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा मीठा बोलते हैं, लेकिन स्वभाव के बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं। इनका दिमाग बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव होता है, इसीलिए लोग इन्हें ज़्यादा पसंद करते हैं। तो दोस्तों, आज मैंने आपको बताया है जिन लोगों का नाम अल्फ़ाबेट एक्स से शुरू होता है उनका स्वभाव कैसा होता है। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने प्रियजनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसकी जानकारी प्राप्त हो सके। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आप तक हमारे द्वारा नए नए अपलोड्स की जानकारी पहुंच सके। धन्यवाद।